भारतीय मौसम विभाग ने अगले 2 दिन गुजरात में भारी बारिश को लेकर रेड अलर्ट जारी किया है। समूचे गुजरात और पश्चिमी राजस्थान को जल प्रलय का सामना करना पड़ रहा है। दोनों राज्यों के कई इलाके पानी में डूब गए हैं। गुजरात में 7 लोगों की जान भी गई है और 15,000 से अधिक लोगों को निचले इलाकों से निकालकर सुरक्षित स्थानों पर भेजा गया है। मौसम विभाग ने बुधवार को 22 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। त्रिपुरा में लगातार बारिश से 1,37,000 लोग बेघर हो गए हैं। बने रहिए प्रदेश टुडे वीडियो न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।